Hello Friends, Welcome to Literary Love चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो का भी मिस ना करें साथ ही अब आप हमें फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते हैं Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे फेमस ब्रिटिश रोमांटिक पोईट जॉन कीर्स की एक पोयम के बारे में जिसका नाम है ब्राइट स्टार इस पोयम को 1818 या 1819 में लिखा गया था ये पोयम एक शेक्षपीरियन सॉनेट है यानि की इसकी जो 14 लाइन्स है उन्हें थ्री क्वार्ट्रीन्स और वन कपलेट में बाटा गया है इस पोयम की राइमिंग स्कीम है एबी एबी सीडी सीडी एफ एफ जीजी Friends, इस पोयम की थीम है लव एन स्टेडिनेस यानि पोयम अपने प्यार को और उनकी प्यार की जो स्टेडिनेस है जो स्थिरता है उसे इस पोयम में डिस्क्राइब करते हैं Friends, इस पोयम की जो टाइटल है ब्राइट स्टार यानि चमकता हुआ तारा ये पोलरिस नाम के एक तारे के लिए यूज किया गया है पोयम में खुद को उस तारे से कमपेर करते हैं वो कहते हैं कि वो उसी की तरह बनना चाते हैं बिल्कुल स्टेडि और जो कभी न चेंज हो अनचेंजिंग बनना चाते हैं बिल्कुल उस तारे की तरह लेकिन वो बताते हैं कि इसकी कुछ डिमेरिट्स हैं और वो ये कि वो तारा हमेशा उस आसमान में अकेला रहता है और धर्ती की जो सभी अच्छी चीजे हैं उन्हें दूर से देखता रहता है लेकिन पोईट ऐसा नहीं चाहते हैं वो चाहते हैं कि वो अपनी बिलवट के पास रहें और उससे प्यार कर सकें और इस तरह वो स्टेडी भी रहना चाहते हैं और चाहते हैं कि उनका प्यार अंचेंजिंग रहे यही लाइफ वो जीना चाहते हैं और यही वो उस तारे से डिसकस करते हैं Friends, John Keats एक English romantic poet थे, जिनका जन्म हुआ था 31st October 1795 में, और उनकी death वी थी 23rd February 1821 में. उनकी death एक बहुत ही कम उम्र में हो गई थी, क्योंकि उन्हें tuberculosis नाम की एक बिमारी हो गई थी. उनकी famous works में, Ode to a Nightingale, Sleep and Poverty, On First Looking into Chapman's Homer, ये सभी poem शामिल है. तो चलिए Friends, अब poem पर आते हैं, और इसे line by line read कर समझने की कोशिश करते हैं. Bright star would I wear steadfast as thou art, यानि चमकते हुए तारे, काश में तुम्हारी तरह होता, steady और unchanging, बिलकुल जैसे तुम हो. Not in lone splendor, hung aloft the night, मगर मैं तुम्हारी तरह रात के समय, अकेला आस्मान में नहीं रहना चाहता हूँ. And watching with eternal lids apart, friends eternal lids का मतलब है आखें, यानि eyes, तो poet कहते हैं कि मैं अपनी आखें खोल कर देखता रहता, जैसे तुम देखते रहते हो, वैसे मैं भी देखता रहता. Like nature's patient sleepless air mite, बिल्कुल जैसे तुम इस प्रकृती के इस nature के एक air mite हो, यानि एक सन्यासी हो, जो शान्ती से इंतिजार करता है और sleepless है, यानि जिसे नीद नहीं आती है, तुम बिल्कुल वैसे ही हो, और मैं तुम्हारी in qualities को नहीं अपनाना चाहता हूँ. The moving waters at their priest-like task, यानि अर्थ पर जो समुद्र या oceans है, उनका बहताव पानी, वो ऐसा लगता है, मानों कि वो किसी priest, यानि किसी पुजारी की तरह कुछ religious काम कर रहे हैं. Of pure ablution round earth's human shores, और वो काम क्या है, तो वो अर्थ पर जो समुद्र के किनारे हैं, उनके सिंस को धो रहे हैं. Ablution का मतलब होता है पापों को मिटाना, तो वो अपने पानी से जो अर्थ पर shores हैं, उन पर जो भी पाप हैं, उन्हें धो रहे हैं, उन्हें मिटा रहे हैं. और gazing on the new soft fallen mask of snow upon the mountains and the moods, या देखते हुए, बर्फ के उस मास्क को, उस मुखोटे को, जो mountains या hills पर हाल ही में पड़ी हैं, यानि तुम दूर आसमान से या तो समुद्रों को देखते हो, या जो पहार पर बर्फ पड़ी है, उसे देखते हो, इतने अकेले हो तुम कि तुम बस यही कर सकते हो, no, yet still steadfast, still unchangeable, यानि नहीं, भले ही तुम अभी भी steady हो और unchanging हो, मगर मैं तुम्हारी तरह नहीं बनना चाहता हूँ, मैं अपनी beloved के सीने पर आराम करना चाहता हूँ, और मैं महसूस करना चाहता हूँ, जिसके कारण उसके breast उपर उठ रहे हैं और नीचे गिर रहे हैं, उन्हें मैं महसूस करना चाहता हूँ, awake forever in a sweet unrest, और मैं उस प्यार की नीद में हमेशा जागता रहूँगा, यानि हमेशा अवेक रहूँगा, मुझे कभी नीद नहीं आएगी, मैं जागता रहूँगा और उसकी जो breath है, उसकी जो सांसे हैं, उन्हें सुनता रहूँगा, Still, still, to hear her tender taken breath, यानि मैं बिल्कुल still रहूँगा, शांत रहूँगा, ताकि मैं उसकी breath को, उसकी सांसों को, जो धीरे धीरे चल रही हैं, उन्हें सुन सकूँ, And so live ever, or else soon to death, और मैं इस तरह से हमेशा के लिए जीना चाहता हूँ, वरना मेरी death हो जाएगी, मैं मर जाओंगा, Friends, यहाँ पर ये poem खत्म होती है, इस poem में poet, खुद को एक bright star से compare करते हैं, और उसकी qualities को अपनाना चाहते हैं, लेकिन वो उसकी तरह बनना नहीं चाहते, क्योंकि वो star बिलकुल अकेला है उस आसमान में, और poet अकेले नहीं रहना चाहते हैं, तो वो कहते हैं, कि जिस तरह वो पास, और उसकी जो सासे हैं, उन्हें सुना करेंगे, जब वो उनके पास लेटेंगे, तो Friends, ये थी John Keats की poem ब्राइट स्टार